अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरे चैनल में खुश आमदीद। ये मेरे पास नबी का टैबलेट है। ये किड्स टैबलेट होता है जो कि चार्ज नहीं हो रहा। यहाँ पर मैंने इसको यूएसबी वोल्टेज अप्लाई किए हैं, लेकिन कोई करंट ड्रा नहीं हो रही, ना ये डिस्प्ले कर रहा है, ना पावर ऑन हो रहा है, यानी कोई भी फंक्शन नहीं कर रहा। इसका जो यूएसबी कनेक्टर है ये फास्ट चार्जिंग केबल है और स्पेशल टाइप है, यानी ये डी टाइप कनेक्टर है इसका। यहाँ पे भी अगर इसके वोल्टेज देखेंगे, ये 5 वोल्ट आ रहे हैं, लेकिन ये चार्ज नहीं कर रहा। तो चले देखते हैं कि क्या दिक्कत है। तो इसका मतलब ये है कि प्रॉब्लम इस टैबलेट में है। तो अभी इसकी पिनें जो है ये अंदर की तरफ इस तरह मुड़ गई थी, तो जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आया है। अभी एक तो हल ये है कि इन्हीं पिनों को यहाँ पर ही हम थोड़ा थोड़ा सोल्डर टच करेंगे, और अगर ये काम कर गया तो ठीक, वरना फिर ये होगा तो फिर हमें मुतबादल जो है, जो सिंपल यूएसबी कनेक्टर होता है, हमें वो यूज़ करना पड़ेगा।
अभी इस कनेक्टर में ये दो पिने मिस हैं, ये दो पिने मिस हैं, मे बी उस वजह से ये कनेक्टिविटी नहीं हो रही। तो अभी इसकी ये पिन, ये जो यहाँ से टूटी है और ये पिन यहाँ से टूटी है, दो पिने, और ये दो पिने, तो ये पिने मिस हैं जिसकी वजह से ये कनेक्शन नहीं बन रहा। अभी यहाँ पर जो इसमें कनेक्टर यूज़ किया है वो स्पेशल टाइप है, जो कि सिर्फ इसी टैब के अंदर इस्तेमाल हो रहा है। तो हम जो लोकली इस्तेमाल होने वाला यूएसबी कनेक्टर होता है हम उसी को यूज़ करते हैं। अभी मेरा कैमरा इसमें स्टॉप कर गया था जब मैंने ये 6 पिन वाला यूएसबी कनेक्टर लगाया है। यहाँ पर इसके कॉलर बेंड करके मैंने इसको इस जगह पे फिट किया है, तो इसके कॉलर सोल्डर के ज़रिए लगा दिए हैं। पहले इनको यहाँ पे टेस्ट कर लेंगे, फिर इसको मैं सिक्योर कर लूँगा। अभी ये 6 पिन वाला मैं जो चार्जिंग पोर्ट होती है यूएसबी चार्जिंग पोर्ट टाइप सी वाली, सिर्फ उसी को यूज़ करूँगा और ये सिर्फ चार्जिंग के लिए होती है। इसमें यूएसबी ऑप्शन नहीं होता इस केबल में। इसकी दोनों साइडें पिने जो हैं ये ग्राउंड पिने हैं। अभी जो ओरिजिनल सर्किट था उसकी जो ग्राउंड पिने हैं वो कनेक्टर के बिल्कुल राइट साइड पे थी। ये वाली पिन और ये वाली पिन ये ग्राउंड पिने हैं। तो मैं इसका ग्राउंड जो है वो ये साइड पे दे के ये पिन और ये पिन ग्राउंड पिन थी, तो इसको इधर कर दिया। ग्रेट। यस, दैट्स नाइस। अभी जो ओरिजिनल कनेक्टर था उसमें ये 3 पिन है, ये पॉजिटिव लाइन के साथ कनेक्ट थी, ये और ये। तो हम इन 3 पिनों को इकट्ठा करके इन 3 पैड्स पे आती हैं जो कि ऊपर वाली साइड पे हैं। ये नीचे 1 है, 2, 3, 4, 5, 6, तो 2, 4, 6 नंबर पैड जो हैं वो पॉजिटिव हैं। उनको हम चेक कर लेते हैं। 2, 4 और ये 6, तो इनको हम इस लाइन पे और इस लाइन पे कनेक्ट करेंगे। ये पॉजिटिव है और ये पॉजिटिव है, तो जिस साइड से भी यूएसबी केबल कनेक्ट की जाएगी तो वो यहाँ पर इस पर पावर पहुँचाएगी। 1, 2, 3, 4।
Yes, now it is just only 5 volt rechargeable. अभी ये वाले जो ग्राउंड लाइन है इसको इधर आना चाहिए, इसके साथ इसको शॉर्ट नहीं होना चाहिए और इस पे आना चाहिए, तो ग्राउंड ठीक है ओरिजिनल कनेक्टर की तरह, ये कनेक्शन ठीक है। फिर ये पॉजिटिव, इस पॉजिटिव को पिन 1 पे नहीं होना चाहिए, 2 पे, 3 पे, 4 पे, 5 पे और 6 पे, 2, 4, 6 पे आना चाहिए और बाकी के साथ ब्रिजिंग नहीं होनी चाहिए। तो अभी इसको पहले मैं कनेक्ट कर देता हूँ ताकि चार्जर लगा के देख लें। अगर तो ये चार्जिंग करता है तो फिर ठीक है, फिर इसको हम सिक्योर कर लेंगे, फिर इसको फिक्स कर लेंगे। यस, यहाँ पर इसने चार्जिंग स्टार्ट की है। अभी देखिए इसने 1.71 एम्पियर पे चार्जिंग स्टार्ट कर दी है, तो फंटास्टिक है। तो अभी इसको हम चार्ज होने देंगे और फिर इसको पैक करते हैं। अभी ये एक साइड पे चार्जिंग है इन, तो दूसरी साइड पे भी इसकी चार्जिंग ठीक है। अभी मैं इसको पैक कर दूंगा। अभी इसकी चार्जिंग करंट जो है वो बिल्कुल ज़ीरो हो चुकी है, तो इसका मतलब है ये चार्ज हो चुका है और बैटरी वोल्टेज 4.155 पे आ चुकी है, तो इसका मतलब बैटरी फुली चार्ज हो चुकी है। तो हमारा चार्जिंग वाला प्रॉब्लम जो है इसमें अभी ये ख़त्म हो गया। अभी ये चार्ज करेगा। ये यहाँ पर पीसीबी में भी सही तरह बैठा हुआ है और बॉडी में भी किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है, यानी बॉडी उठी हुई नहीं है। Yes, it's good now.
Great. The second side, good. यहाँ पर इसकी सफ़ेद लाइन अंदर दाखिल हो चुकी है, तो ये ठीक है, लॉक है। यहाँ पर इसकी ये वाइट लाइन यहाँ पे पहुंच चुकी है, लॉक इट। फाइनल टेस्टिंग के लिए इसको पावर कनेक्ट की है, तो 1.1 एम्पियर 1.7 एम्पियर इस तरह लेके तो अभी ये चार्ज हो रहा है और साथ में पावर ऑन हो रहा है। पावर ऑफ, पावर ऑफ, ओके। So I went down to the pretzel store. That's good. because I wanted to buy. Now let's check camera. Yes. Yes, that's great. गुड। तो ये दोनों साइड पे भी चार्जिंग पोर्ट काम कर रही है। इट्स चार्जिंग इन बोथ साइड्स, दिस केबल इज गुड। अगर आपको ये प्रोसेस पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, कोई सवाल हो तो कमेंट में लिखिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको सलामत रखे, अपनी हिफाजत में रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।